हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों ये है कैमस्टार स्टार आरएक्स। ये मेड इन इंडिया CO2 एयर पिस्टल है एंड ये ग्लॉक 17 जनरेशन 3 की हूबहू कॉपी है। बाकायदा मेड इन इंडिया होने की वजह से ये इंडिया की सबसे सस्ती CO2 एयर पिस्टल है एंड पहले ये सिर्फ ब्लैक कलर में आती थी। अब इसका ये कायोटी डेजर्ट टैन कलर भी अवेलेबल है हमारे पास। किसी भी मेरे भाई ने बाय करनी है तो ये 177 कैलिबर की एयरगन है। नो लाइसेंस नीडेड ऑल ओवर इंडिया। बाय करने के लिए आप व्हाट्सएप कर सकते हैं या आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी कर दी जाएगी विद इन 7 days। कैश ऑन डिलीवरी ऑल्सो अवेलेबल। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस डे।